हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफ विदाउट मेडिसिन। कफ से जकड़ गई है आपकी छाती? ये घरेलू उपाय दिलाएंगे चैन की सांस। शरीर में कोई भी संक्रमण हो तो सबसे पहले पानी पीने पर फोकस करें। इसके अलावा लिक्विड डाइट ज़्यादा लें। सूप, ग्रीन टी या दूसरे गर्म पेय भी फायदा करेंगे। खांसी और कफ के समय भाप लेना भी फायदेमंद होता है। गुनगुने पानी में नींबू का पानी और शहद मिलाकर पिएं, ये भी फायदा करेगा। और फाइनली सोते समय आप हल्दी, काली मिर्च वाला दूध भी पी सकते हैं। आपको ज़रूर फायदा होगा। मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद।